अब मैं जिस हस्ती को इनवाइट करने जा रहा हूँ यहाँ पे, उन्होंने पाकिस्तानी फिल्म्स को इतना कुछ दिया है कि शायद हम पूरी ज़िंदगी में कंबाइन हो के भी उतना कुछ ना दे सकें। वो इस फिल्म में हैं, ये हमारे लिए बहुत इज्जत अफजाई की बात है। नदीम बेग साहब, प्लीज़ इफ यू वुड। पाकिस्तान में ऐसे कुछ चेहरे हैं जिनकी तरफ आप जब भी देखते हैं तो देखते रह जाते हैं, और जब वो चेहरा आपकी तरफ देखे तो आप हैरान और परेशान हो जाते हैं। उनकी ख़ास बात यह है कि वो इतनी बड़ी स्टार हैं कि उनकी फ़िल्म का महीनों से इंतज़ार किया जाता है, और जब वो फिल्म आ रही होती है तो लोग सिनेमाज के बाहर क्यूज़ बना के पहले से तैयार खड़े होते हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, मिस मायरा खान। मेरा बहुत ही प्यारा दोस्त, एक बहुत अच्छा इंसान, एक ऐसा इंसान जिसके पीछे दुनिया फिदा है, और हम इससे मशवरे लेते रहते हैं कि भाई हमें भी कुछ सिखा जाओ। बिलाल अशरफ, द वेरी टैलेंटेड बिलाल। अब मैं इस फिल्म की जान को इनवाइट करूंगा। मेरे बड़े पुराने दोस्त बहुत नर्वस लग रहे हैं। इतिशाम भाई, क्या बात आज है? द डायरेक्टर ऑफ सुपरस्टार मोहम्मद इतिशाम उद्दीन। अब मैं दावत दूंगा उन्हें जिनका नाम लेने में मैंने एक बार गलती की थी, लेकिन उनके काम ने मुझे कायल कर दिया कि मैं आइंदा कभी उनका नाम लेने में गलती ना करूं। द वेरी टैलेंटेड, डेंजरसली टैलेंटेड अजान समी खान। नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट द मैन हु रोट द डायलॉग्स फॉर दिस फिल्म, मुस्तफा अफरीदी। Incidentally, this very talented young gentleman here has also done the screenplay for Superstar. So big round of applause for Azan Sami Khan. आखिरी कुर्सी खाली नहीं रहेगी, सैफ भाई, प्लीज आइए आइए। थैंक यू। अच्छा, आप लोगों से बस ये गुजारिश है कि 10:15 बजे एक फिल्म शो होने वाला है, तो अपने क्वेश्चंस को टू द पॉइंट और कंसाइज रखिएगा ताकि हम इसको विद इन द टाइम लिमिट रैप अप कर सकें। द फील्ड इज ऑल योर्स। जी माइक्स, अशर्स अगर माइक्स लेके मौजूद है। Questions, ladies and gentlemen. Fazan. I'd like to ask Mahira a question. Hold on. Congratulations to everyone. Hold on. Fazan ko mic ki zarurat nahi hai. Sare Pakistan ke voiceovers yehi karte hain. Aadab, bahut shukriya. आप सबको बहुत बहुत मुबारकबाद फिल्म की कंप्लीशन पे। आई नो इट्स टेकन अ लॉट आउट ऑफ एवरीवन, बट मायरा मोस्ट पर्टिकुलरली टू यू, आई हैव फॉलोड योर करियर फ्रॉम द बिगिनिंग। आई वांट टू नो एज एन एक्ट्रेस, what has this film been for you? Because you've experienced stardom, super stardom. Have you been able to represent what you've experienced in this film? Assalamu alaikum. This film, ji? Well, yes. Firstly, yes, you have really seen me from the start of it all. I was given one very basic sort of thread to take. And Momna said she is a superstar, or well, she becomes or is, but not like you. So what does that mean? Please, she's not going to wear what you wear. She's going to not eat the way you eat. All of those, you know, upri upri cheese. But
no matter what we all look like from the outside, I think hum sab, all of us actors who are in the public eye, go through the same pressures, same feelings. Honestly, and sometimes when it's just happening to you, aapko lagta hai ki ye mere saath ho raha hai, lekin ye actually hum sab ke saath hota hai. Aur I think legends are those like him who can go through their peaks with grace and then remain there so that it looks like that peak never ended with grace. So this particular film, what it means to me is one basic line in it, and I believe that's everything, because as an artist you need to have faith and sometimes you need to let things go. To isme ek line hai jo shuru mein aati hai jahan wo kehta hai ki cheezon ko pakde rakhna ummeed hai, cheezon ko chhod dena yakeen hai. So yeah, yakeen is what this film is about. For me also, I let it go. I had it for 4 years. I finally said, I'm done. I'll take other films. I'll do other things. And then it just came back to me in the form of Bhoomla. So yeah. Thank you. Sorry for the long answer. Who's next? Leon Bhai? Jiji, I just would like to. Mic is not working. Hello. Yeah, Salgam ji, my name is Rehan. I represent two blogs, Filmi Shilmi from UK and Star 9. Ehtisham bhai, वैसे तो सबको बहुत बहुत मुबारकबाद. I think it's an amazing outlook. फिल्म की जो फील आ रही है वो तो मुझे लगता है कि it's gonna blow everything. But again, I would like to say and I would like to ask you कि आपकी पहली फिल्म है और आप इससे पहले जो माशाल्लाह आपने ड्रामो की एक कामयाब लाइन लगाई है, ये आपके लिए फिल्म क्या है? थैंक यू. मेरे लिए ये फिल्म ऐसी है जैसे आप कोई नया काम करने जाते हैं. ड्रामे तो करते रहे, वक्ता फवक्ता आप देखते भी रहे, लेकिन ये एक बड़ा ज़बरदस्त लर्निंग एक्सपीरियंस रहा मेरे लिए. बिकॉज जब भी आप कोई नया काम करने जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ों से गुजरना पड़ता है. तो मेरा ख्याल है कि इसमें मैं भी गुजरा, मेरे साथ साथ मेरी सारी टीम भी गुजरी, और ये एक बड़ा लर्निंग एक्सपीरियंस रहा. वो जो कहते हैं ना कि शौक़ को रहनुमा बनाया था, आप ही आप कट गए रास्ते, तो ये आप कट गए रास्ते क्योंकि एक शौक़ था, एक लगन थी उसके काम करने की, तो वो हमने किया और अब आप लोग देख के बताएंगे कि कैसा किया. तो एक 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 नए सफ़र पर मैं निकला हूँ और देखिए कहाँ ले जाते हैं इस सफ़र में हम आपको भी साथ ही ले जाएंगे इंशाल्लाह. Who's next? Center row. Hello, assalamu alaikum. I'm from PakistaniCinema.net. मेरा question basically makers के लिए है, especially एहतिशाम सर के लिए, कि मायरा एंड बिलाल इतने बड़े stars already हैं और आप एक ऐसे subject को deal कर रहे थे जिसमें stardom discuss हो रहा है, तो वो आपके लिए उसमें क्या मुश्किल आई, मतलब कि एक already इतने बड़े superstar की public image को film में किस तरह आप लोगों ने deal किया? देखिए जी, कहानी जो होती है ना वो खुद अपने सफ़र पर ले जाती है एक्टर्स को. जो एक्टर चाहे वो मैंने किस लेवल पे है वो एक अलग चीज़ में आती है, लेकिन जो कहानी है अगर उसमें दिल है और वो धड़क रहा है तो वो खुद अपने सफ़र पर लेके चलती है उसको. और मुझे बहुत खुशी है कि माहिरा जैसी स्टार सुपर स्टार और बिलाल की स्टार ने इस फिल्म को कहीं मुतासर नहीं किया उस हवाले से. वो आपको खुद देख के भी अंदाज़ा होगा कि वो जो किरदार हैं जो आम जिंदगी में जो उनकी अपनी जिंदगियों में कुछ जो कुछ भी गुजर हो रहा है उनके साथ उसमें से वो कैसे गुजरते हैं अपनी जो स्टारडम है उसको उसके साथ साथ, तो वो कहानी जो है वो अपने सफ़र पर खुद लेके जा रही है उसको. तो ये आप लोग इंशाल्लाह स्क्रीन पर देखेंगे इस चीज़ को. लास्टिंग डायलॉग्स के लिए मैं बहुत अप्रिशिएट करना चाहूँगा, ट्रेलर में जितने आप देखे तो बहुत अमेजिंग है, बहुत अच्छे लगे. थैंक यू. इसके जिम्मेदार मुस्तफा आफरीदी हैं, उनको कुछ कहना चाहिए इस तालु से. हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर. फर्स्ट ऑफ ऑल आई लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट हम नेटवर्क्स
for always bringing out the best, whether it's fashion, it's film or it's drama. The trailer looks promising and Mahira and Bilal looks amazing. This movie will surely gonna make its mark. And Mahira, you are the only one who can do justice to this title. You are our superstar. And Bilal, you too. And I want to say, you guys are just amazing. Keep doing it. Mahira, you are our pride. Keep making us proud. That's a question. Appreciation. Questions? Ji, ma'am. हेलो टीपू भाई इधर अस्सलाम वालेकुम। मेरे दो सवाल हैं आप लोगों से। एक तो ये कि ये दोनों फिल्में जो आपके साथ रिलीज हो रही है, परे हटला वो और हीर मांझा, उनकी इंतजामिया को ये एतराज़ है कि ये फिल्म ईद पर रिलीज नहीं थी, आप लोग अचानक इस फिल्म में कूद पड़े। एक तो ये डिटेल बताइएगा। और दूसरा ये कि ये सारी फिल्में एक्टिंग बेस आ रही है, अभी बाजी आई हैं, परे हट लव भी एक्टिंग पर है, आपकी फिल्म भी एक्टिंग पर है, तो ज़रा बताइएगा ये एक जैसी कहानियाँ नहीं होगी फिल्म में। हरीम कुछ कहना चाहेंगे? हरीम क्या कह रही है? इसीलिए मना किया था, नहीं करूँ। आप सुपरस्टार देखिए ना देखिए, हीर मांझा जरूर देखिएगा। थैंक यू। बात करना चाहूँगा, जो बार बार ये बात होती है कि इस ईद पे आ रही है, तीन फिल्में आ रही है, चार फिल्में आ रही है, पूरी दुनिया में अगर आप देखें तो पूरी दुनिया में कुछ ही ऐसे दिन होते हैं जिसपे फिल्में रिलीज़ होती हैं। अगर आप वेस्ट में भी चले जाएं तो आपको समर्स में रिलीज़ हो रही होंगी या रिलीज़ होती है आपके क्रिसमस पे और न्यू ईयर। इसी तरह यहाँ ईदें जो है वो हमने बना ली कि ईद पे जो है वो हमारी फिल्म रिलीज हो। सो अब 40 साल जो हम इंडस्ट्री हमारी जो पीछे गई है, तो ज़मीन जो है वो बिल्कुल सूख गई है। तो अगर एक दो बूंदें तीन बूंदों से वो सैलाब नहीं हो सकती, उसके लिए एक फिल्मों के सैलाब की जरूरत है, ताकि ये इंडस्ट्री भी तरक्की करे, क्योंकि हम सब मिलकर मजबूत किसी का लगा है। और किसी का किसी के किसी की फिल्म के आने से कोई इख्तलाफ नहीं है, बल्कि हम सब मिलकर इस इंडस्ट्री को आगे बढ़ा। थैंक यू। ऑल्सो कोई किसी का हक नहीं मार सकता और कोई किसी की जगह नहीं ले सकता, और हर फिल्म अपनी जगह बनाती है अपनी ऑडियंस। और मुझे उम्मीद है कि परे हट लव, हीर मांझा और सुपरस्टार इंशाल्लाह तीनों चलेंगी और आप ही देखने आएंगे सबसे पहले। मेरे ख्याल में ये कॉम्पिटिशन्स होनी चाहिए, बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि कोई ज़माना था कि यहाँ बहुत अच्छी फिल्में बनती थी और बहुत बनती थी। और इस चीज़ से डरना नहीं चाहिए कि यहाँ पे ये ज़्यादा चलेगी या वो चलेगी। अगर कोई ये सब फिल्में बहुत अच्छी हैं और सब फिल्में हमें देखनी चाहिए, उनको इनक्रेज करना चाहिए, हमें बहुत पॉजिटिव फीलिंग एक दूसरे के लिए रखनी चाहिए। तो और यही चीज़ हमें आगे ले जाएगी, तो इसलिए मेरा ख्याल है कि आए तो अच्छा है। मैं एक चीज़ ये कहूँगी कि ये क्योंकि मुझे सारी फिल्में एक से एक बढ़ के अच्छी लग रही है, ज़ाहिर सुपर स्टार तो सुपर स्टार है, लेकिन जब अच्छी फिल्में एक साथ आएंगी तो आप लोगों को ये परेशानी हो रही कि सब अच्छी फिल्म, अगर तीन अच्छी नहीं होती और एक अच्छा होता तो आप कहते कोई कंपटीशन नहीं। अच्छा है, कंपटीशन होगी और इससे भी बढ़ के अच्छे लोग अच्छे बनाएं और देखें, दिन ब दिन अच्छी फिल्में आती जा रही हैं। आप लोगों ने बाजी देखी, दूसरे देख, और इंशाल्लाह आप लोग बस देखने आया करें और हमारा पाकिस्तान और अच्छा कॉन्टेंट और अच्छी काम करते रहेगा, क्योंकि कंटेंट इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान के पास है। थोड़ी टेक्नोलॉजी में वो शायद चीज़ें नहीं हैं, लेकिन हम लोग अगर मिल के ये हिम्मत करके हर चीज़ को देखने जाएं और सराहे अपने लोगों को, तो आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट थिंग। हाय, माय क्वेश्चन इज़ टू बिलाल। बिलाल, जो नई फिजिक है, नई बॉडी, उसके बारे में भी कुछ बताएं। सिक्स पैक Of
फैसल शफी प्लीज खड़े हो जाएं. फैसल शफी इज माई ट्रेनर एंड मैं यहाँ पे सिर्फ अगर आपने फिट होना है इस बंदे को पकड़ लें. लेकिन ऑन अ सीरियस नोट, इट वाज एक साल की जर्नी थी मेरी है. और मैंने जब अपनी प्रोड्यूसर को बोला कि जी मैंने शर्ट उतारनी है तो आई थिंक वो हजम नहीं हुआ उनको एक दिन तक तो. और उसके बाद बट शी हैड द कॉन्फिडेंस इन मी. थैंक यू फॉर हैविंग दैट कॉन्फिडेंस इन मी एंड बिलीविंग इन मी. एंड मैं इसलिए कहना चाहूँगा कि बिलीफ पे सारी चीज़ें बेस्ड है. जिंदगी में अगर आपको कोई कुछ बोले ना कि ये काम नहीं हो सकता, फिर वो ही करके दिखा रहे. बिलीव करें अपने आप में. आप सब में कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है. ये किसी के साथ कंपीट करने के लिए नहीं की है, लेकिन आपका अपना जो अंदर बिलीफ है उसके लिए है कि अगर एक बंदे को भी आप चेंज कर सकें तो बहुत फर्क पड़ता है. लेकिन उसके अलावा व्हाट आई रियली वांट टू से इज दैट एक चीज मैं आप सबके साथ यहाँ शेयर करना चाहूंगा. मुझे पता है शायद फैसल मुझे जान से मार दे बोलने के लिए, बट हैट्स ऑफ टू हिज डेडिकेशन. बिकॉज जिस दिन मेरा शर्टलेस शॉट था, हिज मदर पास्ड अवे. And he buried her and sham ko, I don't know how he did it, he was on shoot. And I love you, thank you so much, God bless you. I'm really happy to have a friend like you. Thank you. जिस दिन बिलाल ने शर्टलेस शॉर्ट्स दिए हैं, तीन दिन से पानी नहीं पिया था, तीन दिन से पानी नहीं पिया था, छह दिन का शूट था और आखिरी दिन शर्टलेस शॉर्ट्स थे और उससे तीन दिन पहले पानी छोड़ दिया था और गर्मी थी और बस एक एम्बुलेंस हमने खड़ी नहीं की, बाकी सब हम एम्बुलेंस की तैयारी करके बैठे थे. और मैंने अपने गाने के लिए बहुत सारी बिरयानी खाई. I swear that's true actually. I'm just going to be saying a few words. बिलाल को ट्रेन किया मैंने और इतनी डेडिकेशन मैंने किसी इंसान में नहीं देखी है. मतलब 2018 hours shoots and this guy was on like chicken breasts which were just boiled without he was just not even having namak वगैरह कुछ भी नहीं and he was losing it all and he was and I was just looking after him. इसके sugar levels down हो रहे थे. There was one night जहाँ पे he was down to 58. He was going into hypo मतलब ये नीचे जा रहा था. This was a dedication he showed, so hats off to him. He did it and I just showed him the path. He did it. Woo! He's the man. You can set your friend in this industry. I think you can show us your abs just now. If you don't, I'm going to ask Adnan Siddiqui. Six bags is not an easy job. And then phir ye wo aur aap dono ko sharminda ho jayenge. To main soch rahi hu ki ye ho jaye. Honestly speaking, six packs is not an easy job. Appreciate. That's true. वैसे भी वैसे अलग बात है, फोन तो मैं भी रोज करता हूँ. अच्छा, ladies and gentlemen, if we're done with the questions, let's take another look at the trailer of Superstar. Yes. एक मिनट डालने का सवाल. नाम भाई बोले. Congratulations. What was the dedication behind this music? It's such a beautiful music. Firstly, thank you so much. A lot of these songs ye meri pehli composition thi zindagi ki. Light him on your current peace. Wo six pack abs dikhane lage hamare ke upar. Kaun dikha raha hai? जो हम लोग छुप छुप के खुद सुना करते थे कि एक दिन ये फिल्म आएगी और आप लोग भी सुन सकेंगे. पता नहीं अच्छे हैं कि नहीं, लेकिन हम सब के दिल के बहुत करीब है. अभी काफी कितने गाने दस गाने हर दिन एक रिलीज हो गया. इस ईद के बाद मुझे माफ कीजिएगा प्लीज, ठीक है, अगर बहुत ज्यादा मेरा म्यूजिक सुन दिया. बट थैंक यू सो मच एंड थैंक यू फॉर बिलीविंग इन मी एवरीवन. थैंक यू. एक सवाल मैं पूछना चाहूंगी मायरा, आपकी मैंने ऑलमोस्ट सारी मूवीज देखी हैं, आपकी केमिस्ट्री बाकी हीरोज के साथ
बिलाल आपकी सारी फिल्में देखी हैं, आपकी केमिस्ट्री आपकी हीरोइंस के साथ, मगर जब से मैंने सुपरस्टार का वो गाना देखा है जो बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली चल रहा है टीवी पे, आई डोंट नो क्या है उस केमिस्ट्री में, वो आप दोनों ही एक्सप्लेन करेंगे। आइदर इट्स टू वेरी गुड लुकिंग पीपल कास्ट ऑपोजिट ईच अदर, लुक्स हैं क्या है, मतलब आई कांट गेट ओवर द इंटेंस केमिस्ट्री ऑफ यू टू। मायरा क्या है? I would like to say one thing over here, and I feel that this is जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसने at least इस process को या chemistry को शायद develop किया है, and Momina Bhabhi here and Ehtisham sir put us in theatre training with Sunil. Sunil, are you here? Sunil? Okay, he's not here. From Napa, and we were training together for the film, going over all the scenes for a good 25-30 days, and I think that's been phenomenal and fantastic because मैं तो 30 दिन ही गया था, मैं superstar नहीं है ना, exactly joking, but it was I think that really helped, and I feel that is something a great step by Momina Bhabhi here, who put us in training together, and then you kind of, you know, up comfortable ho jate, and I think it shows on screen, so that's as simple as, you want to add something? Thank you so much. Is chemistry is chemistry mein thodi si geometry aur maths bhi shamil hai, wo kaafi isme Negha ji ne hamari industry ke asal superstar इधर आ जाए। बेकरां जो आपने देखा वो तो एक्चुअली लंबा है, मेरा बस चलता तो वो मैं पूरा रिलीज करती हूँ उसको, ऐसे काटती नहीं, आप रिलीज करेंगी ना पूरा? Yes, I would love it if he speaks. निगा जी ने इस फिल्म के सारे गाने खोल दिया, और ये पाकिस्तान के लिए एक एसेट है, मैं समझता हूँ इतने खूबसूरत गाने ये प्रोग्राम करते हैं, आप खुद ही बताएंगे आपको। सबसे पहले मोमिना भाभी और एहतिशाम भाई को बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिन्होंने मुझे इतनी प्यारी अपॉर्चुनिटी दी, और उसके बाद अजान को थैंक्स बोलूँगा कि जिन्होंने इतना प्यारा म्यूज़िक बनाया। जब म्यूज़िक अच्छा हो तो ऑब्वियसली बात है फिर आप चीज़ों को जहन में लाते हैं, कंसीव करते हैं, फिर उसको मतलब बहुत मेहनत की है इस फिल्म पे। बिलाल के लिए स्पेशली बोलूँगा कि बिलाल ने इस फिल्म में इतनी मेहनत की, जब पहला गाना करना था बेकरा तो उससे पहले बिलाल ने मुझे कहा था कि इस फिल्म में मुझे काफ़ी डिफरेंट चीज़ें करनी है निगा जी, अगर किसी मोड पे ठीक ना करूँ तो मुझे डंडे मारिएगा, लेकिन करवा दीजिएगा प्लीज मुझसे। और वो नौबत ही नहीं आई कि डंडे पकड़ता, बिलाल ने वैसे ही इतनी मेहनत की। और माहिरा के लिए बोलूँगा कि इस फिल्म में माहिरा ने जो डांस कर दिया है वो मैं बिफोर टाइम तो कुछ नहीं कह सकता, आपने ट्रेलर में देख लिया, बाकी जब पूरे कंप्लीट गाने आप देखेंगे तो आपका अंदाज़ा होगा, क्योंकि माहिरा ने जो एक्सप्रेशंस, जो डांस जितनी खूबसूरती के साथ, जिस अदा के साथ किया है, आई थिंक के बहुत ही बढ़िया किया, बहुत ज़बरदस्त है। फिल्म्स की लॉन्च हुई होगी और क्या क्या कुछ किया होगा नदीम साहब, आपने इस करियर में क्या क्या कुछ देखा होगा, हम यहाँ आपको बुला के आपसे कुछ सुने ना इस बात के बारे में, ये तो गलत होगा। अस्सलामुअलैकुम, जैसा कि आपने फिल्म में देखा है कि फिल्म किस तरह से बनी है, कितनी मेहनत से बनी है, और सारी टीम ने कितनी मेहनत की है इसमें, एक तो लोकेशंस बहुत खूबसूरत थी लेकिन बहुत मुश्किल लोकेशंस थी जो मैं कभी भूल नहीं सकता और उसको शूट बहुत उम्दगी से किया गया है, और ख़ासकर एहतिशाम साहब को और एंटायर टीम को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ जिन्होंने इतनी मेहनत से इस फिल्म को कंप्लीट किया, बनाया। और जाहिर है सब हर कोई यही चाहता है कि उसकी उसका जो प्रोडक्ट है, उसकी फिल्म है, वो अच्छी हो, अच्छी से अच्छी हो, और इंशाल्लाह हमारी जो ये फिल्म है सुपरस्टार, अल्लाह ने चाहा आप लोगों को भी पसंद आएगी। जैसा कि अभी सुल्ताना साहब कह रही थी कि कंपटीशन आपस में जब तक नहीं होता है काम आगे नहीं बढ़ सकता, काम अच्छा उसी वक्त होता है जब एक दूसरे के साथ कंपटीशन होता है, कंपटीशन में अप्रिसिएशन होनी चाहिए, जेलिसी नहीं होनी चाहिए, ताकि
रहने वाला शेर तो मैं सुना दूंगा, शेर शेर तो मैं खैर अब मैं क्या सुनाऊं, खैर कहती हो तो मैं सुना देता हूँ। मैं अपने बारे में मैंने एक शेर कहा है, मैं वो आपको सुना देता हूँ। मैं मदद के साथ शायर हूँ, क्योंकि मैं शायर नहीं हूँ, लेकिन चूंकि शायरों को पढ़ के यूँ ही कभी कभी गर्व से फिर कह देता हूँ। मैंने अपने लिए कहा है कि एक उम्र हो चली है तुम्हें भागते नदीम, एक उम्र हो चली है तुम्हें भागते नदीम, बैठो जरा सी देर जरा सांस भी तो लो। बात है, पहली दफ़ा मैंने इनके साथ वन टू वन इस तरह से काम किया और मैं इतनी इम्प्रेस्ड हूँ इनसे कि मतलब मैं बस आपको बता नहीं सकती। कोई बच्चा भी सेट पे आ जाता है तो नदीम साहब खड़े हो जाते हैं। एक ऐसे आर्टिस्ट मैंने नहीं देखा। फोटोग्राफी इतना वाइटल एलिमेंट है इसका, और मैं चाहूँगा कि आप फोटोग्राफी में जिसने इसकी की है उसका प्लीज नाम लें, बिकॉज इट्स अमेजिंग फोटोग्राफी टू बी वेरी ऑनेस्ट। ये सलीम साहब सर बैठे हुए हैं, टेक्निकल चीजें भी बताएंगे आपको। खेजर इदरीस जो है वो उन्होंने इसकी फोटोग्राफी की है, और खेजर ने इससे पहले जो फिल्म्स की हैं उसमें मंटो आप लोगों ने देखी हो, उसके बाद वरना में खेजर का कुछ काम था, आंगन आप लोगों ने जो ड्रामा देखा टेलीविजन पे वो भी खेजर ने किया, और फिर ये सुपरस्टार हुआ। श्याम भाई संगे मरमर भी था, संगे मरमर भी आई थिंक टाइम बहुत हो गया, मैं क्लोज करने के लिए सिर्फ दो तीन बातें कहूँगा, वी कैन स्टार्ट द ट्रेलर वंस मोर बिफोर वी फिनिश इट। मुझे शुक्रिया करना है अपनी सोशल मीडिया टीम का, मैमुना हसन, मार्केटिंग टीम का, आरिफ हुसैन, पीआर टीम का जिन्होंने इतना काम किया, खालिद सूरती और उनकी टीम, और इसके अलावा सारी हम की टीम जिन्होंने जिस तरीके से प्रमोट किए ये फिल्म और जितना तेज़ी से काम किया है उसमें। हमारी मार्केटिंग में सबसे ज़्यादा हमें जो हेल्प करती है वो माहिरा करती है, मार्केटिंग मैनेजर है हमारी। But thank you everybody at Hum TV, at Hum Films, Badr Ikram and the entire team, and today Jameel Beg, who has been such a big support and help, he's always been like a big brother and has always helped all Hum Films. Thank you Jameel Bhai for this lovely evening, and thank you for all of you for coming today and for everybody working with us. Thanks. I have to say a few words too, because there are people that I need to not thank, because they're like my family and it's their film as much as it's my film, but I want to take their names. Mahesh, Rubab, Rubin and Kashi ko film mein ghost diya, matlab unko bata ke kuch bhi nahi ho sakta. Then guest appearances, Hania, Kubra, Usman Halakbar, Saira Sheroz, मानी, यू नो जिन्होंने भी, वकार भाई, इकबाल हुसैन, ठीक है, बहुत मतलब जिन्होंने भी गेस्ट अपीयरेंसेस की, मेकअप बाबर, जी एडिटिंग तो मैंने बता दिया, उनके बगैर तो हम मतलब काशिफ एंड तनवीर आर लाइक माय फैमिली, वो मतलब एडिटर्स नहीं है, वो मेरे साथ ऐसे खड़े होते हैं जैसे रॉक्स, एंड लाइक सेम गोज फॉर महेश, मतलब मैं इनके सामने रो सकती हूँ, मैं इनके सामने हंस सकती हूँ, गुस्सा हो सकती हूँ, और किसी वजह से भी मेरे सपोर्ट कलर है मेरे। एंड प्लीज़ अगर मैं किसी का नाम भूल रही हूँ, आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, अरीबा, शर्जील, असद, उस्मान, जावेद, महेश किसी का नाम भूल रही हूँ तो बताओ, राव, और किसी का नाम भी बोला तो आई एम एक्सट्रीमली सॉरी, लेकिन हम जो सब यहाँ बैठे हम सिर्फ रिप्रेजेंट कर रहे हैं उन सब लोगों को जो मिलकर उन्होंने ये फिल्म हमारे साथ बनाई है, सो थैंक यू सो मच। And I just want to thank all of you for coming here and showing support. Thank you. Thank you so much.
gentlemen. Uzma, right there in front of me. Sets, mere sare jitne Uzma is there. Zan Furnitures. Now it's a different label, but you know, House of Zan. Sharp image. Thank you. So ladies and gentlemen, let's close the evening with one final look at Superstar.